अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज जो है ना मेरा एक कज़न आया था, उसने मुझे चैलेंज किया था कि ये मुझे तीनों क्यूब जो है ना सोल्व करके दिखा, मैं तुझे मान जाऊँगा। तो सबसे पहले हम ये 2x2 करेंगे, 3x3 फिर पिरामिड्स। तो अब मैं मेहताब को चैलेंज कर रहा हूँ। मेहताब भाई, आपने मुझे ये तीनों क्यूब सॉल्व करके दिखाने हैं। चलो शुरू हो जाओ। सबसे पहले हम करेंगे 2x2। ये मेहताब भाई कर रहे हैं। ये अभी नहीं हुआ। तो पहला क्यूब हमारा सॉल्व हो गया है। अब मेहताब भाई ने बिल्कुल सॉल्व कर लिया है अच्छी तरह। अब 3x3 की बारी। ये करते हैं। मेहताब भाई के हाथ बहुत तेज चल रहे हैं। बम गेम है, बम गेम है, ये बम गेम। और ये अभी नहीं हुआ। ये काफ़ी देर लग रही है। अभी भी नहीं हुआ। तो हमारा 3x3 भी हो गया है। भाई ने ये भी बिल्कुल प्रॉपर तरीके से कर लिया, आप लोग देख सकते हैं। ये अभी ये करें पिरामिड सबसे मुश्किल। तो गाइस ये अब तीनों हो गए हैं। मेरे ख्याल से 2 मिनट की देर लगाई है मेरे ख्याल से। ये 2x2 तो बहुत आसान था, उससे मुश्किल ये था। ये भी ज़रा मुश्किल था, लेकिन मैंने ये भी जो है ना सीख लिया है। तो फिर आप क्या करेंगे? अब छत पर जाते हैं, जाके आपको मुर्गे दिखाते हैं। अल्लाह हाफिज़।